स्क्रू को खोलो। ये आ गया, ठीक है। अभी तुमको क्या है, इसको नॉब को खोलना है, ठीक है। नॉब को खोलने के लिए वहाँ पे देखो लॉक है, ठीक है। जी दो साइड में दो लॉक है, इसमें कुछ भी प्रॉब्लम दोनों तरफ दो लॉक है, उतारना ही पड़ेगा। अभी कुछ चलता है। ये जो लॉक है ना दोनों, ये जब अंदर से आप प्रेस करोगे दोनों लॉक को ऐसे, उसके बाद ये बाहर से निकलेगा। जब तक नहीं इसको अंदर से ऐसे प्रेस करोगे आप, तब तक ये बाहर नहीं निकलेगा, ठीक है। ये पहले ये वाला निकालो। लिमिटर्स के बाद सेम सप्लाई कहाँ पे आ रहा है, थर्मोस्टेट पे। और थर्मोस्टेट अगर ऑन होगा तो सप्लाई कहाँ पे जाएगा, एलिमेंट पे। ठीक है, तो इसका मतलब तुम्हारा अभी मेरा ये एलिमेंटर जो हीटिंग हाई टेम्परेचर लिमिटर वो सही है, ठीक है। उसके बाद मेरा थर्मोस्टेट ऑन होगा तो क्या होगा, थर्मोस्टेट का सेम सप्लाई तुम्हारा बाईपास होगा, मतलब ये सप्लाई मेरा यहाँ से निकल जाएगा। ये भी देखो तो थर्मोस्टेट अभी ऑन है, तो मतलब ये सप्लाई अभी कहाँ पे जा रहा है, मेरा हीटिंग एलिमेंट पे मेरा हीटर चलेगा, गीजर ऑन हो जाएगा, ठीक है। अगर थर्मोस्टेट को हम ऑफ कर देते हैं यहाँ से, तो देखो ये थर्मोस्टेट अभी कट हो गया, ठीक है। तो जो हीटिंग एलिमेंट है 200 पे रखो, 200 पे रखो, 200। कितना आ रहा है, अगर तो हीटर का जो रेजिस्टेंस है वो 27 या 26 के बीच में आएगा, ठीक है, क्योंकि ये 2 किलोवाट का है। हो गया छोड़ा। अभी इसको फिर हो गया ना, मतलब ये कट ऑफ हो गया, ये देखो थोड़ा उड़ गया। अब इसको फिर दबा के रखो, यहाँ पे रखो, स्विच को दबाओ, काम करना आ गया।